है, तो यहाँ पर भी हमने उसी को किया है। और जो हमारा 15 अगस्त का स्वतंत्रता दिवस हमारा जो मनने जा रहा है, जो कल होगा, उसके लिए हम लोगों की ये प्रिलिमिनरी तैयारियां हैं। और मैं सभी लोगों से यही उम्मीद करता हूं कि सब लोग इस मैसे तिरंगा रैली को देखते हुए सब लोग इसमें बढ़ चढ़कर हिस्सा लेंगे। और कार्यकाल के अंदर ये दूसरी रैली है जिसके अंदर हम लोगों ने शिरकत की है। और यहाँ पर इससे पहले भी कई सारी हुए हैं और कुछ इवेंट्स चलते रहते हैं। तो ये सतत प्रक्रिया है जिसमें मुझे लगता है सभी लोग हिस्सा लेते हैं।